लाहौर में सीरियल धमाके हुए हैं। दहल गया है लाहौर। एक के बाद एक धमाकों से, वाल्टन एयरपोर्ट के पास धमाकों से हड़कंप यहां पर मच गया है। पुलिस का यह कहना है कि ड्रोन से धमाकों की जांच की जा रही है। आपको बता दें, गोपाल नगर और नसीराबाद इलाके हैं जहां पर ये धमाके हुए हैं। लाहौर में ब्लास्ट के बाद इलाके में इमरजेंसी सायरन भी बजाए गए। अफरा तफरी का माहौल जो है वो देखने को मिला है। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जब लाहौर में ब्लास्ट हुआ है, सायरन भी वहां पर बजने लगे और एक के बाद एक कई धमाकों से लाहौर शहर जो है पाकिस्तान का वो दहल गया है। तो यहाँ पर ये तस्वीरें आप देख रहे हैं और ये ड्रोन के जरिए नजर भी रखी जा रही है और धमाके जो हुए हैं उसके बाद सायरन की आवाज़ें जो हैं वो भी यहाँ पर सीधे तौर पर सुनी जा सकती है। धमाकों की जांच इस वक्त की जा रही है लाहौर की पुलिस की तरफ से। गोपाल नगर और नसीराबाद जो इलाके हैं वहां पर ये धमाके हुए हैं। लोगों में उसके बाद भगदड़ देखने को मिली, अफरा तफरी का माहौल जो है वो देखने को मिला है। ये वो तस्वीरें हैं, ये वो इमारत है जहाँ के जिसके पास में ब्लास्ट हुआ है और कई किलोमीटर तक ये धमाकों की आवाज़ जो है वो सुनी गई है। और जब धमाका हुआ उसके बाद ये धुआं का गुबार जो है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर, जिसे हमने सर्कल भी किया हुआ है यहाँ पर। और पक्षी जो है अचानक से वहाँ पर उड़े हैं क्योंकि जो धमाका हुआ उसकी आवाज़ के बाद वहाँ पर हलचल मची है, अफरा तफरी मची है और पक्षी जो है वो भी उड़ते हुए यहाँ पर नज़र आए हैं। ड्रोन के ज़रिए भी यहाँ पर नज़र रखी जा रही है। तो लाहौर जो पहले ही बौखलाया हुआ था पाकिस्तान, और लाहौर के धमाकों के बाद और वहाँ पर अब अफरा तफरी मची हुई नज़र आ रही है। दो अलग अलग तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, ड्रोन के जरिए किस तरह से निगरानी रखी जा रही है और ब्लास्ट के बाद किस तरह से अफरा तफरी मची है। लोगों में भगदड़ की स्थिति देखी गई है, लोग वहाँ पर इकट्ठे हुए हैं क्योंकि समझ नहीं आया कि आखिर ये हुआ क्या है। धमाकों को लेकर अभी भी तस्वीर साफ होना बाकी है, लेकिन लाहौर में जो सीरियल ब्लास्ट हुआ है उसने एक बार फिर पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया है। तो आपको इसकी डिटेल्स भी यहाँ पर हम बताते चलते हैं कि क्या कुछ हुआ है। सीरियल ब्लास्ट की जो डिटेल्स सामने निकल कर आ रही है, जो वाल्टन एयरपोर्ट है उसके पास ये सीरियल धमाके हुए हैं और आसपास के जो इलाके हैं वो भी थोड़े इससे प्रभावित हुए हैं। गोपाल नगर, नजीराबाद इलाके हैं लाहौर के जहाँ पर ये धमाके हुए हैं। आसमान में धुआं नजर आया है, अफरा तफरी का माहौल जो है लाहौर में वो देखा गया, जो शुरुआती रिपोर्ट्स आ रही हैं। कई किलोमीटर तक धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं, यानी कि हाई इंटेंसिटी के धमाके हैं अगर बहुत दूर तक आवाज़ गई है तो। इसके अलावा लाहौर, कराची, सियालकोट एयरपोर्ट्स जो हैं उनसे उड़ानें फिलहाल रोक दी गई हैं। ये बात हमने देखी थी कि कुछ एयरपोर्ट्स पर उड़ानें पहले भी बंद कर दी गई थी जब भारत ने ऑपरेशन सिंदूर को अंजाम दिया था, और अब इस धमाके के बाद भी ये कई उड़ानें जो हैं उनको रोक दिया गया है। पुलिस का बयान ये सामने आया है कि ड्रोन जो है वो धमाके की जांच कर रहे हैं ताकि एक बार आसमान से भी नज़र रखी जा सकती है कि किस तरह से धमाके हो रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है। हमारे साथ यहाँ पर हमारे साथ कुछ खास मेहमान भी जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं रुख करूंगी हमारे सहयोगी उमाशंकर सिंह का। उमाशंकर, लाहौर में जो धमाके हुए हैं उसको लेकर क्या डिटेल्स इस वक्त मिल रहे हैं, क्योंकि ये सीरियल धमाके हुए हैं यहाँ पर, क्या आपको जानकारी मिल रही है? जी देखिए, 3 धमाकों की शुरुआती जानकारी आई। 2 धमाके जो है वो, उसमें से एक जो है वो गुलबर्ग इलाके में हुआ जो कि रिहायशी इलाका है, उसके बारे में जानकारी अभी तक नहीं है। लेकिन जो वाल्टन एयरपोर्ट पे धमाका हुआ है उसके बारे में तकरीबन पूरी जानकारी सामने आ चुकी है। अभी हम दर्शकों को जो ये दृश्य दिखा रहे हैं जिसमें एक ड्रोन गिरता हुआ दिख रहा है, लाहौर पुलिस के सूत्रों के हवाले से यही दावा किया गया कि एक जो ड्रोन है उसको सिस्टम को रोक के गिराया गया और उसी वजह से धमाका या सायरन जैसी जो आवाज़ है, अगर हम दर्शकों को आवाज़ भी सुना पाएं जो इस वीडियो के साथ लाहौर से आया है, तो ये जो ड्रोन है उसको गिराया गया है। और पाकिस्तान लाहौर पुलिस का दावा ये है कि ये ड्रोन जो है वो सीमा पार से, यानी कि भारत की तरफ से उड़ाया गया था और ये इस संवेदनशील इलाके की रेकी कर रहा था, वहाँ पे निगरानी कर रहा था। तो ये पाकिस्तान का दावा है। भारत जो है इस बारे में भारत ने जो ऑपरेशन सिंदूर किया उसके बाद भारत ने अपनी तरफ से कह दिया है कि उसका ऑपरेशन जो है पूरा हुआ है। तो इसमें लगता नहीं कि भारत की तरफ से अभी कोई ड्रोन उड़ाया गया होगा, लेकिन क्योंकि ये ड्रोन वहां पे गिरा है जिसके दृश्य भी आए हैं तो ये जांच का विषय हो सकता है। हालांकि पाकिस्तान की तरफ से दावा किया जा रहा है कि भारतीय ड्रोन है। तो जो वाल्टन एयरपोर्ट पे जो धमाके या सायरन की आवाज आई, उस राज पर से पर्दा उठ गया है कि ड्रोन गिरने की है। ड्रोन किसका है, ये सवाल जो है वो बना रहेगा। दूसरी बात जो है कि सीरियल धमाके की जो बात है, उसमें ये भी कहा जा रहा है कि इसी ड्रोन के एक बार गिरने की वजह से जो है वो धमाका हुआ और जो उसके पहले की आवाज़ थी वो सायरन की आवाज़ थी। तो बाकी 2 धमाकों के बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा रहा है। जहां तक एयर स्पेस बंद करने की बात है तो ये भी जानकारी है कि जो एयर स्पेस लाहौर और कराची के ऊपर के एयर स्पेस को बंद करने की बात की गई थी वो कल रात को ही की गई थी और आज दोपहर 12 बजे स्थानीय समय के हिसाब से उस एयर स्पेस को बंद किया गया है।
कई जो पाकिस्तानी मीडिया या दूसरे चैनल से उस बात को लेकर दुविधा है कि क्या इन धमाकों के बाद एयर स्पेस बंद किया गया। जो हमारे सूत्र है वो बताते हैं कि नहीं, एयर स्पेस जो है वो पहले से बंद है। अब किस वजह से बंद किया है पाकिस्तान ने अपने एयर स्पेस को, क्योंकि इस बात का भी अंदेशा लगातार बना हुआ है कि पाकिस्तान अपनी तरफ से बदले की कोई कार्रवाई करना चाह रहा है और इसी वजह से वो तमाम जो ऐसे कदम है उठा रहा है, एयर स्पेस बंद रखना या फिर एयरपोर्ट को पर उड़ानों को रोकना। तो ये एक अलग बात है। लेकिन अभी जो लाहौर से जो धमाके की खबर आई है, वो जो सबसे बड़ा धमाका है वो एक ड्रोन के गिरने का है। और आखिरी बात यही कि ड्रोन किसका है, इसको लेकर सवाल बरकरार है। पाकिस्तान दावा कर रहा है कि भारत का ड्रोन।